अरे देखता हूँ मेरी प्लेट में क्या आ रहा है। इसके अंदर तो जेली वाला हॉट डॉग है। चलो एक काम करता हूँ, इसकी प्लेट को अपनी प्लेट से एक्सचेंज कर देता हूँ। अरे काजल तुम चेक करो ना तुम्हारे मिस्ट्री बॉक्स में क्या है। अरे इसके अंदर तो चॉकलेट वाला हॉट डॉग और कोका कोला है। चलो एक काम करती हूँ, उनको खा लेती हूँ। यम यम यम, ये तो काफी ज्यादा अच्छे हैं यार। कासी चीजें मेरे को रोज रोज खाने के लिए मिलती रहा करे, मेरा तो मजा ही आ जाएगा। अरे पंकज तुम चेक करो ना तुम्हारे मिस्ट्री बॉक्स में क्या है। अरे हाँ चेक करता हूँ, लगता है इसके अंदर तो काफी शानदार चीजें, लेकिन उसको देखने से पहले गाइस एक माई होती है जो इतनी ज्यादा गर्मी में आप लोगों के लिए खाना बना के आपको खिलाती है अपनी प्यारी माँ के लिए। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे वो इसके अंदर तो रियल वाला हॉट डॉग और कोका कोला है। चलो एक काम करते हैं, दोनों मिलके खा लेते हैं। यम यम यम, ये तो काफी ज्यादा अच्छे हैं यार।